हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ऑन माय चैनल। आज हम लोग 19 तारीख के जितने भी करंट अफेयर हैं उन सभी को कवर करेंगे। तो फर्स्ट है, विच सिटी ऑफ राजस्थान इज ऑल्सो कॉल्ड एज द मोबाइल सिटी ऑफ इंडिया, मार्बल सिटी ऑफ इंडिया, दैट इज रिसेंटली कनेक्टेड विथ इंदौर अंडर RCS उद्यान स्कीम। Kishanganj is the right answer. Kishanganj is the city which is also known as the Marble City of India. Okay. Kishanganj next Kishanganj is the right city, and Kosi Mahakal is a train which is the third private train and flagged in Indore, and it runs between Indore and Varanasi. Okay. Next, Minister of Civil Aviation Hardeep Singh Puri. Next, which European country recently imposed a record 1.1 billion euro fine on tech firm Apple for its anti-competitive behavior? So France is a country which recently imposed 1.1 billion fine. G7 2019 is in the France, and G7 2020 is in Odisha, USA. G2020 is Saudi Arab, and G2029 is जापान। इंडिया और जापान दोनों मिलकर के एक मिशन पूर्वोदय मिशन की शुभारंभ की है। इंडिया और इंडिया और जापान ने मिलकर के पूर्वोदय मिशन की शुरुआत की है। नेक्स्ट देखिए हम लोग क्या है, कह रहा है कि जो विच कंट्री इज सेट टू क्रैक ए 4 बिलियन एंटी क्राइसिस फंड टू प्रोटेक्ट इट्स इकोनॉमी फ्रॉम कोविड-19 आउटब्रेक। तो क्या है, रसिया जो है वो उसने कोविड-19 से सुरक्षित करने के लिए अपनी इकोनॉमी को एक 4 बिलियन का एंटी क्राइसिस फंड जारी किया है। नेक्स्ट में अगर देखा जाए तो रसिया का हाल फिलहाल में इलेक्शन हुआ है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर के रूप में जो पद ग्रहण किए हैं वो है एम मिस्तुसियन। पुतिन वहाँ का रशिया का प्रेसिडेंट है, और 2036 तक जो रसिया के संविधान में संशोधन करके 2036 तक पुतिन को वहाँ के राष्ट्रपति के रूप में पारित कर दिया गया है। वाडा जो है, वाडा क्या है, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, और इसने रसिया के ऊपर 4 साल के प्रतिबंध लगा दिया है। एक होता है नाडा जो है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, और इसका जो हाल फिलहाल में सुनील शेट्टी को इसका ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट आइए, विच फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैज नॉमिनेटेड टू राज्यसभा। तो रंजन गोगोई जो है CJI रह चुके हैं, जो कि 46 नंबर का CJI रह चुके हैं, और उसे हाल फिलहाल में राज्यसभा में मनोनीत किया गया है। राज्यसभा में किसी भी सदस्य को अगर वो आर्ट, कल्चर, सोशल के क्षेत्र से हो, और तो उसे राष्ट्रपति जो आर्टिकल 80 के तहत 12 सदस्य को राज्यसभा में मनोनीत कर सकते हैं। वर्तमान में जो 47th CJI है वो कौन है, एस.ए. बोबडे। विच इज़ द शेयर ऑफ इंडिया कंपनीज, व्हाट इज़ द शेयर ऑफ इंडिया कंपनीज इन डिफेंस मिनिस्ट्री कॉन्ट्रैक्ट फॉर प्रोनाउंसमेंट ऑफ डिफेंस इक्विपमेंट इन 1920 एंड 2020। तो 7.03%। डिफेंस मिनिस्टर अभी जो वर्तमान में कौन है, राजनाथ सिंह है, एंड इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है लखनऊ है। हाल फिलहाल में जो डिफेंस एक्सपो ऑर्गेनाइज किया गया था वो भी लखनऊ में किया गया था, और एक जो है थल सेना भवन का निर्माण दिल्ली में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रविंद्र सिंह ढिल्लो हैज बीन अपॉइंटेड एज द चेयरमैन एंड मंगीन डायरेक्टर ऑफ विच पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। तो इसका जो आंसर होगा पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन एक कंपनी है जिनका
एम चेयरमैन के रूप में रविंद्र सिंह ढिल्लों को अपॉइंट किया गया है। जो ये कंपनी है क्या चीज़, पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन, यह जो है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत में आता है। और वर्तमान में जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर जिनके पास है वो है आर.के. सिंह। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है क्या चीज़, द सेंट्रल बैंक ऑफ विच कंट्री शेयर्ड इट्स बेंचमार्क इंटरेस्ट रेट टू ऑलमोस्ट जीरो एंड अनाउंस टू बाई $700 बिलियन इन बॉन्ड्स। तो यूनाइटेड स्टेट ने अभी हाल फिलहाल में घोषणा की है कि वह 700 बिलियन US डॉलर के जो बॉन्ड्स है उसे खरीदेगी। पाटिल पुटापा हु रिसेंटली पास्ट अवे वाज एसोसिएटेड विथ विच फील्ड। कह रहा है कि पाटिल पुटापा एक जो फेमस पर्सनालिटी थे और वो हाल फिलहाल में उसकी डेथ हो गई है। वो किस विभाग से जुड़े हुए थे, तो वो थे जर्नलिज्म से जुड़े हुए थे, यानी कि वे पत्रकारिता से जुड़े हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, विच इंडियन इंस्टीट्यूट हैज़ लॉन्च्ड ए रिसाइकलिंग प्रोग्राम फॉर वोमेन कॉल्ड कैरियर बैक टू वोमेन। कह रहा है क्या चीज़, कौन सा इंस्टीट्यूट है, इंडियन इंस्टीट्यूट है जिसने वोमेन के लिए फिर से कैरियर को शुरू करने के लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया है, स्किलिंग प्रोग्राम। तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी मद्रास, IIT मद्रास जो है ये प्रोग्राम को वोमेन के लिए लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, विच कंट्री हैज़ बीइंग द फर्स्ट ह्यूमन ट्रायल टू इवेलुएट वैक्सीन अगेंस्ट कोविड-19। कह रहा है चीज़, कौन ऐसा देश है जो कोविड-19 के खिलाफ यानी कि अगेंस्ट में एक वैक्सीन का तैयार किया है और उसे इवेलुएट किया है। तो यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि अमेरिका ने इसे शुरुआत किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इन कॉन्टेक्स्ट विथ द सुप्रीम कोर्ट जजमेंट ऑन द ग्रांटिंग परमानेंट कमीशन टू फीमेल नेवी ऑफिसर्स फॉर हाउ मेनी ईयर्स दे कैन सर्व इन पार्लियामेंट कमीशन। तो 40 ईयर्स अब क्या कर सकती है नेवी ऑफिसर जो है वो परमानेंट कमीशन में जॉब कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पोषण पखवाड़ा और न्यूट्रिशियल फोर्टनाइट इज ए प्रोग्राम हेल्ड इन विच इंडियन स्टेट और यूनियन टेरिटरी। कर रहा है पोषण पखवाड़ा और न्यूट्रिशियल फोर्टनाइट करके एक प्रोग्राम है, उसे किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में शुरू किया गया, तो गोवा में उसे शुरू किया। गोवा में एक जेटी फ्लोटिंग करके है, उसे मंडेवी रिवर के किनारे पर बनाया गया है। हीमोस्टेट which was in news recently is a material developed to stop rapid blood loss during accidents is made up। कह रहा हीमोस्टेट एक ऐसा यंत्र है जो कि एक ऐसा मटेरियल है जिसे डेवलप किया गया है, जब किसी भी व्यक्ति का एक्सीडेंट होता है तो उस समय क्या होता है, बहुत ज़्यादा जो ब्लड है वो लूज हो जाता है, जिसके उसके बचाव के लिए जो हीमोस्टेट को बनाया गया है वह किस चीज़ का बना होता है, तो स्टार्च का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बिजनेस एप्लीकेशन खाता बुक इंटरेस्टेड इनटू ए स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप विथ विच इंडियन पर्सनालिटी। कह रहा है क्या चीज़, एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है बिजनेस एप्लीकेशन खाता बुक, तो उसे भारत के किस पर्सनालिटी के द्वारा पार्टनरशिप के रूप में चुना गया है या ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है, तो महेंद्र सिंह धोनी को चुना गया है। ओके, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या है, फुल डे इज ए हार्वेस्ट फेस्टिवल सेलिब्रेटेड इन विच इंडियन स्टेट। उत्तराखंड। फुल देई एक फेस्टिवल है जो कि उत्तराखंड में सेलिब्रेट किया जाता है। उत्तराखंड के लिए एक और न्यूज़ है जो कि उत्तराखंड पहला एक ऐसा स्टेट है जो कि एग्रीकल्चर लैंड लीज पॉलिसी स्टार्ट किया है। एग्रीकल्चर के लिए वह लैंड को लीज पर लेगा उत्तराखंड सरकार। चैरिटी यात्रा इज एन एनुअल फेस्टिवल ऑफ विच इंडियन स्टेट। ओडिशा। चेत्रा यात्रा जो है उड़ीसा का एक एनुअल फेस्टिवल है। अब अगर देखा जाए तो फर्स्ट खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम जो है उड़ीसा में ही शुरू किया गया था। एक और न्यूज़ है, अगर कहा जाए कि फर्स्ट इंडिया खेलो यूनिवर्सिटी की जगह पर अगर यूथ गेम लगा दिया जाए तो ये कहाँ हुआ था, असम। और एक और अगर देखा जाए तो यूनिवर्सिटी की जगह पर लगा दिया जाए समर, तो ये कहाँ हुआ था, ये लेह में हुआ था।
तो ये 3 गेम हुआ था, इसे ध्यान रखेंगे। विच कंट्री इज सेट टू लेवी ए 2% टैक्स ऑन डिजिटल सर्विस फ्रॉम अप्रैल 1, 2020। तो यूएसए ने एक टैक्स के रूप में 2% टैक्स लगाया है जो भी अब डिजिटल सर्विस यूज करेंगे उन सभी पर। विच इज़ द टोल फ्री नंबर What is the toll-free number issued by the Health Ministry about coronavirus COVID-19? The 1075 is the यानी कि 1075 एक नंबर है जिस पर आप फ़ोन करके कोविड-19 के बारे में सभी जानकारी को ले सकते हैं और इसके बारे में सभी चीज़ पता कर सकते हैं। तो इस तरह से आपका ये पूरा हुआ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू।